हेलो एवरीवन। तो रोज़ की तरह मैं पहुंच जाती हूँ हॉस्पिटल और मैं देखती हूँ कि आज लैब में पेशेंट नहीं है। तो मैं सोचती हूँ बारिश के बाद वैसे भी बहुत अच्छा मौसम होता है और थोड़ा घूम लेते हैं बाहर। और यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा मंदिर है, बहुत अच्छी ग्रीनरी है, बहुत प्यारी सी कॉलोनी है यहाँ पे। तो मैं ऐसे ही घूम रही होती हूँ और मुझे यहाँ पे स्वीट से आंटी मिलते हैं। तो तुम यहाँ हो? हाँ, इधर हॉस्पिटल में अंदर लैब में। हाँ, अच्छा, लैब में। लैब में। अच्छा, कहाँ से आते हो? मैं यहाँ ढालवाला से आती हूँ। हाँ, लगते गढ़वाली ही रहे हो। हाँ, गढ़वाली हूँ मैं। क्योंकि गढ़वाली तो गप्पे मारने के बाद टाइम हो जाता है और मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ता है। आज के लिए इतना ही। बाय बाय।